कमेटी, तो सर ये बहुत बारीक बिल होता तो अब बात करते। इंजीनियर खुरम दस्तगीर साहब। Shukriya, Janaab Speaker. I stand to support the proposed legislation in order to make a single point, which is that any legislation that expands the right of the people of Pakistan to obtain justice from the courts should be supported unanimously by this House, and it is legislation that does not impinge upon the independence of the judiciary, because it is also to be clarified that the independence of judiciary does not mean discretion of a single individual. Independence of judiciary is a concept larger in scope, constitutional in foundation, and has to be respected by this House, which through this legislation we continue to do. All we are doing through this proposed legislation, Mr. Speaker, is to ensure that there is transparency in the procedures of the Supreme Court, that there is collective wisdom in the procedures of the Supreme Court, and there is a structured exercise of authority in the procedures of the Supreme Court. And finally, I will conclude just by this one sentence, that again, any legislation that comes before this House, which is supported by the Constitution, has constitutional leave, that expands the right of the people of Pakistan to obtain justice, must be supported. Thank you, Mr. Speaker. जनाब असद महमूद साहब, आपने बटन प्रेस किया था, अब बात करना। जनाब ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, रोज़ा खुलने वाला है, मैं जल्दी से एक दो बातें करूंगा। जनाब आला, हमने जो भी लेजिस्लेशन पहले भी की है और आज भी कर रहे हैं, हम उस अदारे की, ये जो हमारे हमसाये में है, उसकी मजबूती के लिए कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि अदल का अदारा जो है वो मजबूत अदारा हो, ताकि अवाम को जो 51,000 वहाँ पे केस पेंडिंग पड़े हुए हैं उनका भी कुछ कर सकें। दूसरी बात यह है कि ये इख्तिलाफात और ये मुतहारब सियासत करना या मुतहारब जो है जो भी अमाल करना जो है, ये सियासतदानों का खासा होता है, सियासी पार्टियों को खासा होता है। ये या तो परमानेंटली ले लिया है सुप्रीम कोर्ट ने हमसे, या उधार लिया हुआ है आजकल उन्होंने हमसे। जो है जो सिलसिला वहां पे आजकल चल रहा है, मैं समझता हूं कि उस सिलसिले को अगर उसकी बैकड्रॉप में देखा जाए तो मेरा ख्याल है हम इतनी सियासत नहीं कर रहे जितनी सियासत वहां पे हो रही है। तो मैं ये एक अदारों को जो है अफराद चलाते हैं, अगर ये हमारा जो अदारा है जिसका नाम पार्लियामेंट है, जो जमहूरियत की माँ है, और अभी थोड़ी देर पहले जो रिमार्क्स जो है आर्मी चीफ ने इस फ्लोर पे दिए ब्रीफिंग के दौरान जो है पार्लियामेंट के मुतल्लिक, मैं समझता हूं कि ये बड़े खुशाइंद रिमार्क्स थे आर्मी चीफ की तरफ से इस अदारे की बालादस्ती के बारे में। इस अदारे के जो सरबराह जो मौजूदा वजीर आजम है, उनकी जो है वजीर आजम के ओहदे के बारे में, वो शहबाज शरीफ के बारे में रिमार्क्स नहीं थे, वो वजीर आजम के ओहदे के बारे में, इस पार्लियामेंट के अदारे जो अदारा है उसके बारे में जो उनके रिमार्क्स थे, मैं समझता हूं ये बड़ा खुशाइन बात है। हमारी तारीख का एक नया मोड़ हमारे सामने आ रहा है, और इस मोड़ पे जो है सुप्रीम कोर्ट में जो कुछ हो रहा है कि अपनी पावर को प्रोटेक्ट कर, ये इल्जाम वजीर आजमों पे आता रहा कि हम लोग अपनी पावर को प्रोटेक्ट करने के लिए लेजिस्लेशन करते हैं। वहां पे वो पावर अपनी को प्रोटेक्ट करने के लिए लेजिस्लेशन को रेजिस्ट कर रहे हैं। वहां पे जो कुछ हो रहा है वो अपनी पावर को कंसंट्रेट रखना चाहते हैं, उसका जो है मरकज जो है सिर्फ एक इंडिविजुअल को रखना चाह रहे हैं वहां पे। हम चाहते हैं कि जो वहां पे पावर जो है डिस्पर्स हो, ताकि वहां भी कोई जमहूरियत आए उस अदारे के अंदर जो है। वहां पे जो उनकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इंसाफ पाकिस्तान की आवाम को देने का, मैं समझता हूं कि आजकल वो ये अदारा पाकिस्तान की सियासत में एक
कम प्लेयर है और वो मेरा ख्याल है लीडिंग रोल जो है वो सियासत में वो आजकल प्ले कर रहे हैं। ये बात जो अभी वजीर कानून ने कहा कि हम कतई तौर पे किसी की टेरिटरी पे ट्रेसपास नहीं कर रहे, लेकिन ये पार्लियामेंट भी कभी ये बर्दाश्त नहीं करेगी कि हमारी टेरिटरी के ऊपर ट्रेसपास किया जाए। जो टेरिटरी जो है डिफाइन की है मुख्तलिफ अदारों को आइन ने, उसका एहतराम होना चाहिए, उसका एहतराम होना चाहिए। और आइन ने जो तहफ़्फ़ुज़ फराम किया है टेरिटरीज को मुख्तलिफ अदारों की, उनका जो है ग्रजिंगली जो है उसको डिफेंड करना चाहिए। थैंक यू। तो मैं समझता हूं ये जो लेजिस्लेशन हुई है, इससे पहले भी जो लेजिस्लेशन हुई है, हमने वहां पे जो इंसाफ के जो पहरेदार जो हैं उनके हाथ मजबूत किए हैं, कमजोर नहीं किया। वो अगर अपने आप को खुद कमजोर कर रहे हैं और तारीख के सफ़ों के अंदर या तारीख के औराक के अंदर किस तरह वो याद किए जाएंगे, ये तो कोई तारीख ही फैसला करेगी। वमा अलैना लिल बल। Thank you. Now I put the motion as moved to the House. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it, and consequently the motion is adopted. Item number 11E, Ms. Shaza Fatima Khaja to move item number 11E, please. I beg to move that the bill to facilitate and strengthen the Supreme Court of Pakistan in the exercise of its powers to review its judgments and orders, the Supreme Court Review of Judgments and Orders Bill 2023, as introduced in the National Assembly, be taken into consideration at once. Minister for Law and Justice, do you oppose it? Sir, I support this bill. I have already explained, और मेरे जो मोअज़्ज़ज़ दोस्तों ने कहा उन सारों के। Now I put the motion as moved to the House. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it, and consequently the motion is adopted. Clause by clause reading. The bill is now taken up clause by clause, clauses 2 to 7. The question is that clauses 2 to 7 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it, and consequently clauses 2 to 7 stand part of the bill. Clause 1 preamble and short title. The question is that clause 1 preamble and short title do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it. So clause 1 preamble and short title stands part of the bill. Item number 11F. Ms. Shaza Fatma Khaja move item number 11F. I beg to move that the bill to facilitate and strengthen the Supreme Court of Pakistan in the exercise of its powers to review its judgments and orders, the Supreme Court Review of Judgments and Orders Bill 2023 be passed. No, I put the motion as moved to the House. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it. The motion is adopted, and consequently the bill is passed unanimously. Murtaza Javed Abbasi Sahab, please move the motion. I wish to move under Rule 288 of the Rules of Procedure and Conduct of the Business in the National Assembly 2007 that the requirements of Rules 55, 57 and 158 of the said rules in respect of ballot of private members, resolutions, order of the day and notice of the resolution for today may be suspended in order to take up a resolution. Now I put the motion to the House. The question is that the motion as moved be adopted. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it, and consequently the motion is adopted unanimously. Ji Musa Gilani Sahab, Sayyid Musa Gilani. शुक्रिया जनाब स्पीकर, जैसे कि आपको मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे कल भी वक्त दिया और आज भी ये उसी का तसलसल है जिसके लिए मैं ये करारदाद पेश करना चाहता हूं और मैं ये करारदाद इस हाउस के सामने ले करता हूं। ये ऐवान पार्लियामान की कानून साजी का मुसलमा दस्तूर इख्तियार सलब करने की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जारहाना कोशिश को सख्ती से मुस्तरद करते हुए दो टोक अंदाज में वाजे करता है कि इख्तियार सलब किया जा सकता है और ना ही इसमें मुदाखलत की जा सकती है। ऐवान अफसोस का इजहार करता है कि 1973 के आइन के निफाज के 50 साल मुकम्मल होने पर गोल्डन जुबली तकरीबात के दौरान रियासत के एक उजू स्टेट ऑफ द ऑर्गन ने आइन की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी की
जो खुद आइन के अंदर एक नापसंदीदा फेल है। आइन में रियासत के इख्तियारात 3 इदारों मुनकनाना, लेजिस्लेटर, इंतजामिया और अदलिया में मुनकसम हैं और कोई इदारा दूसरे के अमूर में मुदाखलत का मजाज नहीं है। ये ऐवान वादे करता है कि बजट, मालियाती बिल, इक्तिसादी मामलात और वसाइल के इजरा से मुतल्लिक मंजूरी देने या ना देने के तमाम तर इख्तियारात पार्लियामान के पास हैं, जैसे कि आइन में दर्ज है। कोई इदारा पार्लियामेंट के इस इख्तियार को छीन नहीं सकता और ना ही मुअत्तल या मनसूख कर सकता है। ऐसा करना आइन पाकिस्तान के बुनियादी तसव्वुर के खिलाफ वर्जी और दस्तूर की इमारत को ढहाने के मुताबिक होगा। ये ऐवान शदीद तशवीश का इजहार करता है कि पार्लियामेंट के मंजूर करदा सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल मुजरिया 2023 को वजूद में आने, आईनी और कानूनी अमल के नतीजे में तकमील पाने और नाफिजुल अमल होने से पहले ही एक मुतनाज़ा और एक तरफा 8 रुकनी बेंच में जेर समात लाकर पाकिस्तान की तारीख में एक स्याह वर्ग का इजाफा कर दिया गया है। ये खिलाफ आइन और कानून रिवायत न सिर्फ काबिल मुजम्मत है बल्कि मंतक और अदालती तरीक़ाकार के भी सरासर बरक्स है। ये अमल बजाते खुद बिला जवाज उजरत का सबूत है, लिहाजा इसे आइन, कानून और इंसाफ के मरवजा तरीक़ाकार के मुताबिक जायज हुक्म या फैसला तस्लीम नहीं किया जा सकता। लिहाजा इसे मुस्तरद करता है। ये ऐवान वफाकी हुकूमत को हिदायत करता है कि इस संगीन आइनी खिलाफ वर्जी का बखौर जायजा लेकर इसकी दुरुस्तगी के लिए आइन और कानून के मुताबिक इक़दामात किए जाएं। मैं ये करारदाद पेश करता हूँ। Now I put the resolution to the House. The question is that the resolution as moved be adopted. All those in favor of the resolution may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it and consequently the resolution is adopted. Mohtaram Kheldas Sahab. शुक्रिया स्पीकर साहब। बस ये खेलदास से बात जी। स्पीकर साहब शुक्रिया। मैं करारदाद पेश करता हूं कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने अदालती रिवायात से मारवा और खिलाफ कानून व जवाबत नए डैम्स और आबी ज़खायर के तामीर के लिए फंड जमा करने का आगाज़ किया था और मोरखा 10 जुलाई 2018 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का दया मीर बादशाह और मोहम्मद डैम फंड कायम हुआ था। अखबार की खबर के मुताबिक जनवरी 2023 में चीफ जस्टिस उमर अत्ता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच को आगाह किया गया था कि डैम फंड में 16 अरब 53 करोड़ रुपए मौजूद है, जो अगली छमाही में बढ़कर 16 अरब 98 करोड़ अरब हो जाएंगे। ये ऐवान मुतालबा करता है कि डैम फंड में जमा होने वाली ये रकम कौमी खजाने में जमा कराई जाए और ये वसाइल 2022 के तबाहकुन सैलाब के मुतासरीन की मदद और बहाली के लिए बरोकार लाया जाए। Now I put the resolution to the House. The question is that the resolution as moved be adopted. All those in favor of the resolution may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it and consequently the resolution is adopted unanimously. जनाब आप सबकी इतला के लिए कि दोनों लॉबीज में जो है वो अफ्तार का बंदोबस्त है, जो साहबान भी अफ्तारी करना चाहें। ईवान की कार्रवाई बरोज पीर 17 अप्रैल 2023 दिन 3 बजे तक मुलतवी की जाती है। कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर राजा परवेज अशरफ की जेर सदारत जारी।